Good morning, students. Today we are going to start next chapter of NCERT, which is magnetism and matter. First of all, in this chapter we are going to discuss about a magnet, that what is a magnet. The magnet is a naturally occurring substance which is called magnetite, which attracts small pieces of iron, nickel or cobalt towards itself. So it is a naturally available material, magnetite. The formula for magnetite is Fe3O4. It can attract pieces of iron, nickel and cobalt towards itself. The natural magnets are available in the form of rocks under the earth's crust, and they can be of any shape or size. But the natural magnets are weak in strength, and so the artificial magnets are made, which are stronger than the natural magnets. The commonly available artificial magnets are, this is compass needle. It was earlier used by the sailors to find the direction in the sea, and it is also called lodestone, due to which it is called lodestone. Lodestone means leading stone, which tells about the direction. So this is the compass needle, or it is called the magnetic compass. This is bar magnet, and this is horse shoe type magnet. So three commonly available shapes are there: horse shoe type magnet. So these are artificial magnets. Now we are going to discuss some more points about the magnet. Now every magnet has two poles, North pole and the South pole. Every magnet has two poles. One is called North pole and other is called South pole. Now the poles jo hain wo ends pe exist nahi karti, ends ke thoda sa inside jo hai wo exist karti hain. Poles kya hai? Jahan pe magnet ki jo strength hai wo maximum hai. Poles are those points where the strength of magnet is maximum, aur jo poles hain wo exactly ends pe nahi hote. Near the ends jo poles hain wo exist karte hain. So the distance between the two poles is called magnetic length, and this total length is called the physical length of the magnet. And this ratio of the magnetic length, poles inside thoda exist karte hain, edges pe exist nahi karte, and the magnetic length upon physical length ki jo ratio hai वो हमारे पास 0.84 के इक्वल होती है. एंड जो एक स्ट्रेट लाइन मैग्नेट किस एंटर में से ये पास हो रहा है, दिस इज कॉल्ड मैग्नेटिक एक्सिस. इसको हम बोलते हैं मैग्नेटिक एक्सिस. और एक स्ट्रेट लाइन जो इसके परपेंडिकुलर है, इसको वी कॉल मैग्नेटिक इक्वेटर. दिस इज कॉल्ड मैग्नेटिक इक्वेटर. नाउ we are going to discuss some properties of magnet. The first property says magnet attract objects made from iron, nickel and cobalt. Ek magnet jo hai wo in objects ko attract karti hai. Is property ko hum keh dete hain attractive property. This property is called attractive property. Now next property is magnets have two poles, the north pole and the south pole. Har magnet ke do poles hoenge, one is called north pole and other is called south pole. Next point is poles always exist in pairs, they cannot be separated. What it means, if we have a magnet, we cut it in two pieces, to har piece ka ek north pole aur ek south pole hoega. जो एक सिंगल पोल है वो एग्जिस्ट नहीं करता. इस प्रॉपर्टी को हम ये भी कह देते हैं कि मोनोपोल. मोनोपोल मतलब सिंगल पोल. जो एक सिंगल मैग्नेटिक मोनोपोल डज नॉट एग्जिस्ट. एक सिंगल पोल जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता. डज नॉट एग्जिस्ट. नॉट एग्जिस्टेड. अगर हम मैग्नेट को along the axis cut करते हैं, along the axis, जो poles की strength है उसको QM symbol से denote करते हैं, और जो length है उसको 2L से denote किया जाता है. If we have a bar magnet, as I have discussed earlier, कि जो poles हैं वो inner lie करते हैं, तो
तो जो पोल्स की स्ट्रेंथ है उसको क्यू एम सिंबल से डिनोट किया जाता है, और जो लेंथ है उसको 2L से डिनोट किया जाता है। दो पोल्स की जो लेंथ है उसको 2L से डिनोट करते हैं। अगर हम मैग्नेट को एक्सिस के लॉन्ग कट करें, एक्सिस के लॉन्ग, तो जो पोल स्ट्रेंथ है वो हाफ हो जाती है, जो पोल स्ट्रेंथ रिड्यूसेस टू हाफ। और अगर हम मैग्नेट को इक्वेटर के लॉन्ग कट करें, इक्वेटर के लॉन्ग, तो जो पोल स्ट्रेंथ है वो सेम रहती है, बट एवरी पीस हैज़ अ नॉर्थ पोल एंड अ साउथ पोल, एंड द प्रॉपर्टी इज सेड कि जो मैग्नेटिक मोनोपोल है वो एग्जिस्ट नहीं करता, हर मैग्नेट का एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल होएगा। नाउ द नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ऑपोजिट पोल्स ऑफ टू मैग्नेट्स अट्रैक्ट ईच अदर। इफ वी ब्रिंग द नॉर्थ पोल ऑफ वन मैग्नेट नियर द साउथ पोल ऑफ अदर मैग्नेट, दे विल अट्रैक्ट ईच अदर, देयर विल बी द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अमंग देम, एंड लाइक पोल्स ऑफ टू मैग्नेट्स रिपेल ईच अदर। इफ वी ब्रिंग द नॉर्थ पोल ऑफ वन मैग्नेट नियर द नॉर्थ पोल ऑफ द अदर, दे विल रिपेल ईच अदर। नाउ द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज, इफ अ मैग्नेट इज सस्पेंडेड फ्रीली बाय अ थ्रेड, इट अलाइंस इटसेल्फ इन नॉर्थ साउथ डायरेक्शन। This property is called directive property. This is called directive property. What it means कि अगर हम एक magnet को thread से हमने suspend कर दिया, जो magnet जब rest पे आएगी तो उसका एक end always earth के north की तरफ होएगा, earth के geographic north की तरफ, जिस तरफ earth का north pole है, और एक end जो है वो हमेशा अर्थ के साउथ पोल की तरफ होएगा। अगर हम मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड करते हैं तो जब मैग्नेट रेस्ट पे आएगी उसका एक एंड हमेशा अर्थ के नॉर्थ पोल की तरफ होएगा, एक एंड हमेशा अर्थ के साउथ पोल के लिए होएगा। दैट्स वाई द टू एंड्स आर नेम्ड सो। एक को नेम दे दिया नॉर्थ पोल, एक को नेम दे दिया हमने साउथ पोल। नाउ व्हाई दिस इज सो, बिकॉज अर्थ टू हैज मैग्नेटिज्म, अर्थ इज अ जायंट मैग्नेट, अर्थ मैग्नेटिक बिहेवियर शो करती है। ये हम डिटेल में इसी चैप्टर में स्टडी करेंगे कि मैग्नेटिक बिहेवियर किस वजह से है, मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, तो दिस वी विल डिस्कस इन डिटेल इन दिस चैप्टर। एंड फॉर नाउ ओनली दिस प्रॉपर्टी इज डायरेक्टिव प्रॉपर्टी, कि इफ वी सस्पेंड अ मैग्नेट फ्रीली एंड व्हेन इट विल कम टू रेस्ट, इट ऑलवेज कम्स टू रेस्ट अलोंग नॉर्थ साउथ डायरेक्शन। और कंपस का भी यही रोल है, कंपस को हम अर्थ के किसी भी लोकेशन पे रखें, कंपस इज व्हाट, इट इज अ स्मॉल मैग्नेट, उसका एक एंड मींस उसका जो एक पोल है नॉर्थ पोल वो हमेशा अर्थ के नॉर्थ की तरफ रहेगा। तो हमें अर्थ की जो डायरेक्शन है उसके बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो कंपस, मैग्नेटिक कंपस या मैग्नेटिक नीडल जो है वो प्रोवाइड करती है। सो दीज आर द वेरियस प्रॉपर्टीज ऑफ अ मैग्नेट। नाउ वन मोर थिंग वी आर गोइंग टू डिस्कस हियर, दैट इज मैग्नेटिक डाइपोल। लाइक वी हैव स्टडीड अबाउट द इलेक्ट्रिक डाइपोल इन द फर्स्ट यूनिट, तो नाउ देयर वी हैव मैग्नेटिक डाइपोल। तो मैग्नेटिक डाइपोल क्या है? अरेंजमेंट ऑफ टू इक्वल एंड ऑपोजिट पोल्स, अरेंजमेंट ऑफ टू इक्वल एंड ऑपोजिट पोल्स सेपरेटेड बाय सर्टेन डिस्टेंस। इलेक्ट्रिक डाइपोल भी हमने सिमिलर डिफाइन किया था, वहाँ पे था टू इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस सेपरेटेड बाय सर्टेन डिस्टेंस, यहाँ पे है टू इक्वल एंड ऑपोजिट पोल्स। एक मैग्नेट के जो दोनों पोल्स हैं वो इक्वल स्ट्रेंथ के होंगे और ऑपोजिट होंगे, एक पोल नॉर्थ होएगा, एक पोल जो है वो साउथ पोल होएगा। नाउ वी विल डिफाइन मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट लाइक वी हैव डिफाइंड देयर इलेक्ट्रिक डाइपोल मूवमेंट इन फर्स्ट यूनिट। In the similar way, we are going to define here magnetic dipole moment. So, if you remember, electric dipole moment is product of either charge into distance between them. So, similarly, magnetic dipole moment is product of either pole strength and distance between two poles. Distance between two poles. Magnetic dipole moment is denoted by m, small m,
इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी, पोल स्ट्रेंथ इनटू डिस्टेंस बिटवीन द टू. ये एल वेक्टर हमने लगाया है क्योंकि इसकी जो डायरेक्शन है वो साउथ पोल टू नॉर्थ पोल लेनी है. अगर इलेक्ट्रिक डाइपोल मूवमेंट की हमने डायरेक्शन पढ़ी थी नेगेटिव टू पॉजिटिव चार्ज, तो जो मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट है एम की जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन या एल की हम डायरेक्शन कह सकते हैं, एल वेक्टर की डायरेक्शन या एम की डायरेक्शन किधर होएगी? डायरेक्शन ऑफ एम वेक्टर इज फ्रॉम साउथ पोल टू द नॉर्थ. अगर ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो दिस विल बी द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट. सो दिस इज मैग्नेटिक डाइपोल हमने शो किया और ये हमने मैग्नेटिक डाइपोल मूवमेंट को यहाँ पे डिफाइन किया. सो वन मोर थिंग इज देयर, हियर वी हैव कूलम्स लॉ इन मैग्नेटिज्म. कूलम्स लॉ इन मैग्नेटिज्म इज आइडेंटिकल टू कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स. द फोर्स बिटवीन द टू पोल्स इज प्रपोर्शनल टू द पोल स्ट्रेंथ दोनों पोल्स की अपॉन स्केयर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द टू. और जो प्रपोर्शनल का साइन है दैट इज म्यू नॉट अपॉन 4π. सिमिलर इक्वेशन है हमारे पास, तो दिस इक्वेशन, दिस इज कॉल्ड कूलम्स लॉ इन मैग्नेटिज्म, दैट इज द फोर्स बिटवीन द टू पोल्स. नाउ अब यहाँ पे ये जरूरी नहीं है कि जो पोल्स हैं वो सेम मैग्नेट की हों. अगर सेम मैग्नेट की हैं तो उनकी स्ट्रेंथ सेम होएगी, हम एक और मैग्नेट भी ले सकते हैं. तो सपोज इसकी स्ट्रेंथ Qm1 है, डिफरेंट है, तो ये भी एक दूसरे पे फोर्स एग्जर्ट करेंगी. तो जब हम ये डिफाइन करते हैं फोर्स हम डिफाइन करते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं होता कि जो दोनों पोल्स हैं वो सेम मैग्नेट के होएं, तो जो पोल्स हैं वो डिफरेंट मैग्नेट्स के भी हो सकते हैं. दैट्स वाई हमने सिंबल भी यहाँ पे डिफरेंट यूज़ किया है. तो दोनों पोल्स की जो स्ट्रेंथ का प्रोडक्ट है अपॉन दोनों पोल्स में जो डिस्टेंस का स्क्वायर है, एंड कॉन्स्टेंट हेयर इज म्यू नॉट अपॉन 4π. सो दिस इज कूलम्स लॉ इन मैग्नेटिज्म. वी विल डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक्स इन द नेक्स्ट वीडियोज. थैंक यू.